Hello students, how are you all? I hope all are fine. Let's start the 7th class topic is simple equation exercise 4.3. In last video we have done question number 1st and 2nd solution of 4.3 same exercise solution. Okay. Now in this video we will discuss question number 3rd and 4th of the same exercise. Okay. So question number 3rd is solve the following equation. So ये equations को उसी तरीके से solve करना है जैसे कि हमने last video में solve किया था, right? तो इस equation को solve करने के लिए सबसे पहले हमें identify करना है variable. तो what is variable in this equation? Is p, right? तो सबसे पहले हमें इस क्या करना है? इस bracket को open करना है. Bracket को open करने के बाद में हमें जो भी इसका constant keep one side and variable terms keep one another side and then coefficient of p यानी variable जो भी coefficient है variable का उसको हमें क्या करना है multiply करना है divide करना है और divide by का हमें multiply करना है simple thing. Okay, तो next step of this equation is minus 4 add this term is equal to open this bracket. If you open the bracket 5 multiply with p, तो 5 into p is 5p, right? Plus into minus is minus sign. 5 to jump 10. Got it? Now, look, minus 10, this is the constant value, minus 4 also constant value, and variable term is 5p. So, minus 10 transfers from LHS to LHS, then sign will be changed. Yes or no? So, next step, minus 4, minus 10, after transfers become plus 10, is equal to 5p. Clear? Next step, minus 4 plus 10, which one is greater? 4 or 10? 10 is greater? Then both symbols are different. If both symbols are different, then what we do? According to integer, subtract. So we have to get subtract. Subtract is small from bigger. So after subtract, what comes? 6. Or which one value is greater? 4 or 10? 10. 10 before this symbol is plus. So plus 6 now. Is equal to 5p. Okay. Now, ab hume kya karna hai? इस कोफिशिएंट को क्या करना है रिमूव करना है हटाना है तो रिमूव करने के लिए क्या करेंगे अभी ये मल्टीप्लाई की फॉर्म है तो रिमूव करने के लिए हम क्या करेंगे इसका डिवाइड कर देंगे कोफिशिएंट का राइट तो यहां पे आ जाएगा डिवाइड बाय 3 डिवाइड बाय 5 ऑन बोथ साइड तो नेक्स्ट स्टेप 6 अपॉन 5 इज इक्वल टू 5 अपॉन 5. So 5 to 5 cut common time what remain? Now write P write in LHS or 6 upon 5 write in RHS. So value of P is equal to 6 upon 5. Okay. So this kind of we have done the solution of question number 3rd. यहाँ पे ये कौन सा method है? ये कौन सा method से हमने इसको क्या था? By transpose method. तो transpose method also compulsory to write instead of bracket. Okay. Transpose method. Next part 0 is equal to 16 plus 4 into n minus 6. तो क्या करना है सबसे पहले हमें इस 16 को यहाँ पे 0 है तो 16 को इधर क्या करना है ट्रांसपोज करना है तो प्लस 16 बिकम माइनस 16 या फिर इस कंप्लीट को हमें यहाँ पे ट्रांसपोज कर देना किसी को भी ट्रांसपोज कर सकते हो राइट ये तो कॉन्स्टेंट को या फिर वेरिएबल टर्म्स को तो अगर हम आपको ये वाला ट्रांसपोज करना है तो इसको कंप्लीटली कर दो तो क्या आएगा माइनस 4 इंटू एम माइनस 6 is equal to 16. इसका मतलब ये complete term को हमने as it is write करके plus की जगह minus आ गया after transfer. अब is equal to 16 as it is और zero अगर इसमें add करेंगे तो same value आएगा, right? तो next यहाँ पे हम write कर देते हैं. This is the transpose method. Got it? Next step. Open the bracket. Minus 4 into m is minus 4m. Minus into minus become plus. 4 6 m 24, right? 4, 6, 24. Is equal to 16 as it is. 24 transpose to there. So minus 4 m is equal to 16 plus 24 become minus 24. Next step, minus 4 m as it is equal to 16 minus 24. It means both symbols are different. Then what we do? Subtract. Okay? So subtract karne par kitna aa raha hai? 24 minus 16 is 8. Right? Which one is greater? 16 or 24? 24, 24 before this symbol is minus, so minus sign on this. Ab next step mein kya karenge? Minus 4. M is equal to minus 8. So coefficient of M divided on both sides. So minus 4, you have to divide by, yahan se kya aa jayega? Divide by
minus 4 on both sides. So next step, minus 4m upon minus 4 is equal to minus 8 upon minus 4. Minus to minus cut, 4 1s are 4, 4 1s are 4. Minus minus become plus, 4 1s are 4, 4 2s are 8. So next step, what is 1 upon 1 is 1, 1 into m is m, is equal to 2 upon 1 is 2. So value of m what come? 2. So 2 is the correct answer. Okay, so I hope you are understood this question number 4. Next question number 4, having two part, I have taken only one part. Second part of the same as it is. Here x is equal to minus 2. Clear? So here we have 3 equations, considered 3 equations starting with x is equal to 2. So x is equal to 2 say start. Right? So 3 equations we have to make this tarike se hum yahan pe bana sakte hain. So equation, first equation kya de rakhi hai, x is equal to 2. So humne 3 equations bana diye. So ye already given hai, to 3 more find out. Okay, so how to make it? तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करें, x is equal to 2 है, अब हम यहाँ पे कर देते हैं नेक्स्ट इक्वेशन है, इस इक्वेशन हम क्या कर देते हैं मल्टीप्लाई बाय 6 ऑन बोथ साइड, मल्टीप्लाई बाय 6 ऑन बोथ साइड, दोनों तरफ हम 6 का मल्टीप्लाई कर देते हैं। अगर 6 का मल्टीप्लाई करना है तो किसी भी वैल्यू का मल्टीप्लाई करना है, पर दोनों साइड में करना है, एक तरफ नहीं करना है। एक तरफ करेंगे तो बैलेंस नहीं होगा, अगर दोनों तरफ करेंगे तो बैलेंस होगा। राइट, हम एक कैसे खड़े नहीं हो सकते, अगर चलने के लिए हमें दो पैरों की जरूरत होती है। राइट, अगर हम बैलेंसिंग प्रॉपर तरीके से करेंगे तो हम आराम से चल सकते हैं। राइट, तो सेम एनर्जी फॉर इक्वेशन, तो क्या करना है, हमें x को मल्टीप्लाई करना है 6 से, तो 6x is equal to 2 into 6, right? तो यहाँ पे 6 into x multiply by 6 on both side, तो 6x is equal to 6x is equal to 2, 6 is 12. Equation number first आ गया, equation number first, right? Second equation बनाने के लिए क्या करें, यहाँ से subtract कर देते, तो subtract कितना subtract करें, 4 subtract करें, subtract 4 on both side, ये जो भी करना पड़ेगा दोनों तरफ भी करना पड़ेगा। ओके, तो 6x माइनस 4 इज इक्वल टू 12 माइनस 4, गॉट इट? तो क्या आएगा इस रिलेशन, 6x माइनस 4 आफ्टर सबट्रैक्ट 12 माइनस 4 इज इक्वल टू 8। ओके, दिस इज इक्वेशन नंबर सेकंड। ओके, दो इक्वेशन हमने, कितनी इक्वेशन फाइंड आउट करनी है, तीन इक्वेशंस फाइंड आउट करनी है, दो इक्वेशन हमने फाइंड आउट कर ली, वन मोर फाइंड आउट। अब हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, इक्वेशन में थोड़ा सा चेंज करने के लिए डिवाइड बाय 2 कर सकते हैं या डिवाइड बाय 3 कर सकते हैं, ऐसे भी कुछ भी कर सकते हो। ओके, तो यहाँ पर क्या करते हैं, डिवाइड बाय 3 या डिवाइड बाय 2 कर देते हैं, ऐसे डिवाइड बाय 2 ऑन बोथ साइड, दोनों तरफ हम यहाँ पे क्या करें, डिवाइड बाय 2 कर देते हैं। तो नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पर राइट कर देता हूँ, तो क्या है, 6x माइनस 4 डिवाइड बाय 2 इज इक्वल टू 8 अपॉन 2। अब हम इसको क्या करते हैं, सेपरेट सेपरेट कर देते हैं, तो नेक्स्ट इक्वेशन इज 6x अपॉन 2 माइनस 4 अपॉन 2 इज इक्वल टू 8 अपॉन 2। अब इसको सॉल्व करते हैं, तो 2 से कट हो जाए, 2 1 जा 2, 2 3 जा 6, 2 1 जा 2, 2 2 जा 4, 2 1 जा 2, 2 4 जा 8, तो बात में 3x अपॉन 1 इज 3x माइनस 2 अपॉन 1 इज 2 इज इक्वल टू 4 अपॉन 1 इज 4। ओके, तो ये इक्वेशन नंबर आ गई। तो यहाँ पे हमने तीन इक्वेशन बना लिया, आप और भी ज्यादा बना सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई इश्यू नहीं। ओके, तो दीज थ्री इक्वेशन आर वी हैव टू कंस्ट्रक्ट फ्रॉम एक्स इज इक्वल टू 2। ओके, अगर हम इन सबको सॉल्व करते हैं तो वैल्यू क्या आती है, सेम एक्स इज इक्वल टू 2 ही आएगी। ओके, सो आई होप यू आर अंडरस्टूड वेरी वेल। अगर हम एट द प्लेस ऑफ एक्स इज इक्वल टू क्या ऊपर कर दे 2, तो इक्वेशन अगर यहाँ पे 2 कर देते हो, 6 टू 12, 12 इज इक्वल टू 12, अगर यहाँ पे 2 पुट कर देते हैं, 6 टू 12, 12 माइनस 4 इज इक्वल टू 8, तो 8 इज इक्वल टू 8, करेक्ट? अगर यहाँ पे 2 पुट कर देते हो, 3 टू 6, 6 माइनस 2 इज इक्वल टू 4, तो 4 इज इक्वल टू 4, सेटिस्फाई। ओके, तो दिस काइंड ऑफ वी हैव डन दिस सॉल्यूशन। नेक्स्ट पार्ट, x इज इक्वल टू माइनस 2 गिवन है, तो सेम एनर्जी माइनस 2 यहाँ पे पुट कर दोगे, सेम प्रोसेस मल्टीप्लाई बाय 6 या मल्टीप्लाई बाय 5 ऑन बोथ साइड, 5 से मल्टीप्लाई करते हो तो 5x = -2, 5 जब -10। ओके,
एलजीबीस जो भी आप करना चाहते हो कर सकते हो ओके, पर लेकिन इस तरीके से सेटिस्फाई भी होना जरूरी है, कंपल्सरी है ओके। ओके गाइस, डू मोर एंड मोर प्रैक्टिस ऑफ द सेम एक्सरसाइज क्वेश्चंस ओके, एंड रिमेनिंग क्वेश्चन यू विल डू ट्राई टू सॉल्व बाय योरसेल्फ। इफ यू आर फेसिंग एनी प्रॉब्लम देन यू कैन आस्क मी ऑन व्हाट्सएप ओके। बाय, हैव अ नाइस डे, थैंक यू।